ये खबर बिहार की है, देख सकते हैं आप लोग। होम गार्ड को किस तरह से जो है सो बिहार पुलिस पीट रहे हैं। बूढ़े बुजुर्ग को अपना हक के लिए जो है सो लड़ रहे हैं और उसके लिए लोग मार पीट के भगा रहे हैं, डंडा से बेरहमी से पीट रहे हैं, खदेड़ को भगा रहे हैं। क्या इस तरह उचित बात है? इस सरकार में, बीजेपी की सरकार में नीतीश कुमार मुख्यमंत्री रहते हुए इस तरह का बात हो रहा है। सरकार इस पर एक्शन लिया जाए, उन्होंने अपना हक के लिए लड़ रहे हैं, फिर भी उसको लाठी से मार के भगाया जा रहा है।